दोस्तों देख सकते हो पूरा पसीना पसीना हो चुका है। ये पूरा पसीना है, राइट। और ये है पूरा भाप लेने का असर। ये देख सकते हो आप, भाप निकल रहा है पूरी तरह से। और यही भाप बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये भाप लेना रोज़ लेता हूँ और आपको भी रेकमेंड करूँगा, प्लीज़ लीजिए। इसका इफ़ेक्ट कोई भी मेडिसिन, कोई भी आँख की दवाई जो आप लुब्रिकेशन के लिए, जो आप आँखों के मॉइस्चराइजेशन के लिए लेते हो, जैसे कि आप रिफ्रेश टीयर्स जिसमें कार्बोक्सी मेथाइल सेल्यूलोज होता है, उन सारे दवाइयों से हर हज़ार गुना ज़्यादा बेटर है, राइट। तो ये आपके आँखों के लिए भी अच्छा है, आपके स्किन के लिए भी अच्छा होता है, आपके बालों के लिए भी अच्छा होता है, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो आपके सांस की नली है उसके लिए भी अच्छा होता है। जो नाक है, नाक के थ्रू ट्रकिया है, ट्रकिया के थ्रू लंग्स है, ये सारे नलियाँ साफ़ हो जाती हैं, राइट। अभी भी आप देख सकते होगे भाप अच्छा सा निकल रहा है। और इस भाप को आप जब लेते हो तो लेने का बहुत ही आसान तरीका है लेने का। ऑन करना है केटल। केटल कोई भी आधा लीटर, 1 लीटर का, 1.5 लीटर, जो भी केटल हो आप वो लो, राइट। एक तौलिया लो, राइट। तौलिया से ढको, है ना, ताकि जो भाप है वो आपके चेहरे पर डायरेक्टली रहे। थोड़ा सा दूर रखो अपने आप को केटल से, ताकि पूरा का पूरा भाप एकदम से आपके चेहरे पर हिट ना करे, राइट। थोड़ा सा दूर रहने का और ऑन ऑफ करने का, राइट। 3-4 इन टर्म्स ऑफ राउंड्स, हमको राउंड्स के फॉर्म में लेना है भाप। 4 राउंड, 5 राउंड, 6 राउंड, जितना भी आप ले सको, जितना में भी आप कंफर्टेबल हो, राइट। रोज़ लेने का प्रयास करो, पहले हैबिट बनाइए, राइट। ताकि एक बार एटलीस्ट हम दिन में लें, कुछ नहीं तो एक बार, राइट। जब हम एक हैबिट में डेवलप हो जाए हमारा, राइट, कि 1 सप्ताह, 10 दिन, 15 दिन हम लगातार एक बार ले पा रहे हैं कंसिस्टेंटली, उसके बाद दिन में 2 बार स्टार्ट कर सकते हैं, राइट। बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे चेहरे के लिए, लंग्स के लिए, सांसों के लिए। रात में जब खर्राटा आता है बहुत लोगों को, जब उम्र होने लगता है, और आजकल तो इवन 25-30 साल के बच्चों को बच्चे बोल रहा हूँ, आजकल तो 25-30 साल के नौजवानों को भी, इरेस्पेक्टिव ऑफ द जेंडर, फीमेल्स को भी उतना ही खर्राटे का इशू होता है जितना मेल्स को आज के दिन में। इसीलिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा, राइट। आप लेके देखो, करके देखो, है ना। मज़ा आ जाएगा लिटरली। मतलब यू विल गेट रिफ्रेश्ड, टोटली सेंस ऑफ रिफ्रेशमेंट मिलता है, राइट। बहुत ज़्यादा ही बयान कर दिया, बहुत ज़्यादा बखान कर दिया, है ना। बट ये एक्सपीरियंस के साथ मैं बोल रहा हूँ, राइट। लेने के बाद मैं बोल रहा हूँ, और इसमें प्रैक्टिकली कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। प्योर पानी है यार, शुद्ध पानी। सिर्फ एक बार केटल का खर्चा है और कुछ नहीं है। तो लो, इरेस्पेक्टिव ऑफ आप स्टूडेंट हो, आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, आप एक ओल्ड एजड पर्सन हो, कोई भी हो, आप लो। बहुत फ़ायदा करेगा हर एक उम्र में, हर एक व्यक्ति को, हर एक, मतलब कोई जेंडर बायसनेस नहीं है कि मेल्स को ही ज़्यादा करेगा ना, सबको फ़ायदा करेगा। लीजिए, प्लीज़ लीजिए।